नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यू लाइक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको होम थिएटर के साउंड रिपेयरिंग के बारे में बताएंगे। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं एक होम थिएटर है मेरे पास। इसमें दोस्तों प्रॉब्लम यही है कि यहाँ पे जो लेफ्ट राइट चैनल होते हैं, यहाँ पे जो 2 20 30 लगे होते हैं, तो वहाँ पे एक चैनल से साउंड नहीं आता है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको पहले चेक करके दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, किस टाइप का। तो यहाँ पे जो ये बैक साइड में आपका जो स्पीकर आउटपुट का जैक होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे रहा मेरा स्पीकर, इसमें हल्का सा साउंड आता है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो ये दोनों में हमारा साउंड सही है और यहाँ में बिल्कुल लो है। ठीक है, तो यहाँ पे हम अगर इस सॉकेट के देखते हैं कि हमारा ये ग्रीन वाला वायर आता है जिस सॉकेट से हमारा साउंड बहुत लो आता है। तो यहाँ पे ये वाला जो आईसी दिख रहा है दोस्तों, उसमें हमारा लो साउंड आता है और आईसी को चेंज करने के बाद भी हमारा प्रॉब्लम वही रहता है। ठीक है, तो इसमें होता क्या दोस्तों कि जब हमारा ये आईसी ख़राब होता है तो इसके ऊपर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मेरे होम थिएटर के एक चैनल पे हमारा साउंड आता है बट बहुत ही लो आता है आईसी चेंज करने के बाद भी। ठीक है, चाहे तो इसमें होता क्या दोस्तों कि जब पहली बार ये यहाँ पे आईसी जो ख़राब होता है, तो इसमें जो कार्ड लगे होते हैं होम थिएटर में, जैसा कि देख सकते हैं इस टाइप का कार्ड लगे होते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसमें से आउटपुट होता है 2 चैनल, यहाँ पे एल और आर। तो इसमें होता क्या दोस्तों कि जब हमारा आईसी शॉर्ट होता है तो उसके साथ साथ भी हमारा एक चैनल ख़राब हो जाता है। ठीक है, जो हमारा आईसी यहाँ पे अगर इस चैनल का ख़राब होगा, अगर ये आईसी ख़राब होगा तो उसी चैनल का हमारा यहाँ पे ये आउटपुट ख़राब हो जाता है। ठीक है, उसी की वजह से हमारा यहाँ से आउटपुट नहीं दे पाता है और इसलिए हमारा यहाँ पे जो साउंड होता है दोस्तों वो हमारा नहीं दे पाता है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि इसको 2 तरीक़ा से आप रिपेयर कर सकते हो। ठीक है, तो बहुत ही ईजी है दोस्तों। या तो आप इस कार्ड को यहाँ से आगे जो कार्ड लगे होते हैं इसको चेंज कर दें, और नहीं तो यहाँ से आप जंपर लगाकर ठीक कर सकते हैं। तो इसमें जंपर लगाने से दोस्तों यही होगा कि आपका जो लेफ़्ट राइट होता है दोस्तों वो नहीं काम करेगा, सिर्फ एक चैनल काम करेगा। एक तरह से जैसे कि 3D साउंड अगर आप सुनते हो तो 3D का उसमें साउंड आपको इफेक्ट नहीं मिलेगा। तो मैंने आपको बताया था कि ये या तो आप कार्ड चेंज कर दे या तो जंपर लगा दे। ठीक है, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे इसको लगा देते हैं जिसमें लो साउंड है। यहाँ लो साउंड वाला मैंने लगा दिया है और ये वाला दोस्तों हमारा चैनल सही है जिसमें हमारा आउटपुट आ रहा है और ये वाला ख़राब है। तो यहाँ पे क्या करना है दोस्तों कि मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीके से काम करता है। जो इस आईसी के 1 नंबर पिन और इस आईसी के 1 नंबर पिन दोनों में अगर हम जंपर लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा काम करेगा। तो दोस्तों ऐसे करने पे क्या होता है कि इसका चैनल तो ख़राब है लेकिन यहाँ से ऑडियो आउटपुट इसमें देते हैं तो ये हमारा अच्छा से काम करता है। तो हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों कि इसमें सिंपली यहाँ पे जो इसका एक जो चैनल ख़राब है यहाँ पे, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो आउटपुट है दोस्तों यहाँ पे ये वाला है, ये दोनों यहाँ पे ये दोनों आपको दिख रहा है, एक ब्लैक वाला एक ब्राउन वाला। तो ब्लैक वाले को हटा के और यहाँ पे जो ब्राउन वाला है उसी से इसमें हम जंपर लगा देंगे। यहाँ से जो चैनल ख़राब है दोस्तों ये ब्लैक वाला, उसको मैंने हटा दिया है और यहाँ पे जो ब्लैक वाले के जगह पे ये जो ब्राउन वाला है उसी को हम इसके साथ शॉर्ट करके लगा देंगे। मतलब दोनों चैनल पे एक ही चैनल से हम इनपुट देंगे। तो यहाँ पे इस तरीक़ा से मैंने इसमें जंपर लगा दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो 2 इनपुट था उसमें मैंने एक ही जंपर लगा दिया है। तो चलिए हम इसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा ये काम कर रहा है। यहाँ पे
दोस्तों ये हमारा चारू में आउटपुट दे रहा है। तो इस तरीक़ा से आप अपने होम थिएटर का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारा साउंड नहीं देता है तो इसका मतलब आईसी ख़राब है। आपका जो यहाँ पे कार्ड लगा होता है आगे का वो भी ख़राब हो सकता है, तो आप वो चेक कर लें, ठीक है। आईसी चेंज बार बार करने से यही होता है दोस्तों कि ऐसा लगता है कि हमारा बोर्ड ख़राब हो गया है। इस पर ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देता है, तो आप इस पर ध्यान दें कि यहाँ से जो आउटपुट होता है ये हमारा आउटपुट देता है कि नहीं, क्योंकि यहाँ से जो आईसी ख़राब होता है, कोई भी चैनल का आईसी ख़राब होता है, ज़्यादातर ये 4558 जो बेस वाला हमारा होता है दोस्तों, वो ख़राब उतना जल्दी नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे इसको आउटपुट यहाँ से मिलता है 4558 से। तो ज़्यादातर लेफ्ट राइट यहीं से ख़राब होता है। दोनों चैनल में किसी भी में ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप ऐसे इस तरीक़ा से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।